पिछले 5 दिनों से भारत के हर तीसरे व्यक्ति को गले में खराश, जलन, सर्दी, खांसी और जुकाम की समस्या हो रही है। तो मैं आपको एक ऐसा तरीका बताने जा रहा हूं जिसे अपनाकर आप मात्र 1 दिन में ठीक हो सकते हैं। इस तरीके का उपयोग भूटान के लोग भी करते हैं। इसके लिए आपको 1 चम्मच सौंफ और आधा चम्मच काली मिर्च लेनी है और इसे धीमी आंच पर भून लेना है। जब ये अच्छी तरह भुन जाएं, तो इन्हें पीसकर चूर्ण बना लें। इस चूर्ण में 1 चम्मच शहद और 2 बूंद अदरक का रस मिलाकर एक मिश्रण तैयार करें। इसे दिन में 2 बार धीरे धीरे चाटें। अगले दिन तक आप पूरी तरह ठीक हो जाएंगे। इस उपयोगी नुस्खे को भारत के हर व्यक्ति तक जरूर पहुंचाएं। ऐसी ही उपयोगी टिप्स पाने के लिए हेल्थ केयर को फॉलो करें।